सविता सिंह। बचपन में घंटों माँ को निहारा करती थी। मुझे वो बेहद सुंदर लगती थी। उसके हाथ कोमल गुलाबी फूलों की तरह थे, पांव खरगोश के पांव जैसे। उसकी आंखें सदा सपनों से सराबोर दिखती। उसके लंबे काले बाल हर पल उलझाए रखते मुझे। याद है, सबसे ज्यादा मैं उसके बालों से ही खेला करती थी। उसे गूंथती, फिर खोलती थी। जब माँ नहा धोकर तैयार होती, साड़ी बांधती, वो मेरे लिए विश्व का सुंदरतम दृश्य होता, जिसके रंगों और खुशबुओं में मैं यूं खो जाती जैसे कोई एलिस आश्चर्य लोक में। जब मैं बड़ी हुई, मुझे अपनी बड़ी बहन दुनिया की सबसे सुंदर लड़की लगने लगी। उसकी लगभग सोने जैसी देह अपनी दमक से संसार को भरती। उसे भी मैं घंटों देखती। जब वह तैयार होती, नहा धोकर लगभग माँ की तरह ही अपने लंबे बालों को सुखाती, संवारती, बांधती। उसकी आंखें माँ की आंखों से भी ज्यादा स्वप्निल दिखती। अब मुझे अपनी बेटियां इतनी सुंदर लगती हैं कि मैं उनके पाँव को चूमती रहती हूँ। मन ही मन खुश होती हूँ कि एक स्त्री हूँ और घिरी हूँ इतने सौंदर्य से।